दोस्तों अब सभी को स्वागत है मेरा चैनल इस बस आयरन स्टोर्स में। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक कच्चा लोहा और एक हाई टेम्परेट स्टील लोहे को कैसे एक साथ जोड़ के एक खिजूर गाछ काटने वाला एक हिस्सा तैयार हो जाता है। तो फिर आप तो देख ही सकते हो काम पूरा दम में चालू हो गया। और ये हिस्सा तैयारी पूरा देखने के पहले आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक दिए, कमेंट में आपका नाम लिखना भूलना मत। तो आप तो देख ही सकते हो पूरा काम चालू हो गया। और ये काम पूरा देखने के लिए वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करके देखते रहिए। और आपको लोहे का कोई भी चीज़ ज़रूरत हो तो मेरे वीडियो के पहले या फिर वीडियो के ख़त्म में दिया हुआ कॉन्टैक्ट नंबर से संपर्क कीजिए। हम लोहे का कोई भी चीज़ गारंटी कर पूरा एकदम ऑल इंडिया मतलब पूरा भारतवर्ष में सप्लाई किए करते हैं।